सुपर सपोर्ट में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हिंदी टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग की। आप जूनियर स्टैंड का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपको हिंदी टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग दोनों वहाँ पे देना होगा। अगर आप हिंदी टाइपिंग ऑनलाइन प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो indiatyping.com पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। हिंदी टाइपिंग के लिए आप यहाँ पे इंडिया टाइपिंग ओपन करिएगा और यहाँ पे आप मंगल में भी टाइप कर सकते हैं, क्रुशदेव में भी टाइपिंग कर सकते हैं। दोनों फॉन्ट में आप टाइपिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपना नाम डालेंगे और यहाँ पे टाइम सेट करेंगे। अगर 5 मिनट का आपको वहाँ पे एग्ज़ाम होगा तो इसलिए 5 मिनट यहाँ सेट करिए और फिर सबमिट पे क्लिक करिए और फिर प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए। दोस्तों, वहाँ पे जब आप टाइपिंग करेंगे तो वहाँ पे आपको पहले इंग्लिश टाइपिंग का ही पैसेज ओपन होगा और फिर उसको आप इंग्लिश टाइपिंग 5 मिनट के अंदर आप करेंगे तो लास्ट में आपको स्पीड शो करेगा। फिर उसके बाद 5 मिनट का आपको हिंदी का टाइपिंग दिया जाएगा। फिर उसको आप 5 मिनट में टाइप करेंगे, फिर उसमें लास्ट में आपको स्पीड शो कर देगा। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप जूनियर स्टैंड का टाइपिंग देने जाएंगे तो आपको इंग्लिश के लिए 5 मिनट दिया जाएगा और हिंदी के लिए भी 5 मिनट दिया जाएगा। हिंदी में क्वालिफाई करने के लिए 25 वर्ड पर मिनट आपको लाना होगा और इंग्लिश में टाइपिंग करने के लिए आपको 30 वर्ड पर मिनट लाना होगा। दोस्तों, आपको ये बता दूं कि आप जब इंग्लिश का टाइपिंग करेंगे या हिंदी का टाइपिंग करेंगे तो कई बच्चे मुझसे ये पूछते हैं कि क्या बैक स्पेस का बटन काम करता है। तो दोस्तों, बैक स्पेस का बटन काम करेगा। वहाँ पे आप अगर कुछ टाइप कर रहे हैं, अगर वो गलती हो जा रहा है तो आप बैक स्पेस का बटन का यूज कर सकते हैं। और जब बैक स्पेस का बटन यूज करेंगे तो जाहिर है कि आपका टाइम कंज्यूम होगा, मतलब टाइम खर्च होगा। तो इसलिए आप प्रैक्टिस ऐसा करिए कि बैक स्पेस बटन आपको कम यूज करना पड़े। दोस्तों, मैंने जब टाइपिंग दिया था तो उस टाइम बैक स्पेस का यूज मैंने किया था टाइपिंग में, और हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैंने बैक स्पेस का टाइपिंग का बैक स्पेस बटन का यूज किया था। कुछ बच्चे जो जब मैं एग्ज़ाम से बाहर निकला टाइपिंग देकर तो कुछ बच्चे बैक स्पेस का यूज नहीं किए थे। तो और कुछ बच्चों को ये पता ही नहीं था कि बैक स्पेस का यूज है कि नहीं है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप बैक स्पेस अगर ज़्यादा आप यूज करते हैं, बैक स्पेस का ज़्यादा यूज कर लेते हैं, आदी हो गए हैं, या एक आपकी कमज़ोरी है बैक स्पेस यूज करना, तो वहाँ एक आध वर्ड पे आप चेक कर लीजिएगा। फिर उसके बाद ही बैक स्पेस का बटन बार बार यूज करिएगा। लेकिन एक बात यहाँ क्लियर कर देता हूँ कि बैक स्पेस बटन यूज करना अच्छा नहीं माना जाता है। तो आप जब प्रैक्टिस करिए तो उस समय जब आप घर पे प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसमें बैक स्पेस बटन को अवॉइड करिए, कम यूज करिए। अब इसके लिए आप सबसे बढ़िया मैं आपको तरीका बताऊंगा कि आप ऐसा सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लीजिए जिसमें बैक स्पेस अलाउ न करता हो। तो उस पर अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो बैक स्पेस जब उसमें अलाउ नहीं करेगा तो आपका प्रैक्टिस हो जाएगा कि बैक स्पेस आप कम यूज करेंगे। और यही काम आप हिंदी के लिए भी कर सकते हैं। हिंदी टाइपिंग का कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करें जिसमें बैक स्पेस का यूज नहीं होता हो, तो बैक स्पेस का समस्या आपका सॉल्व हो जाएगा। अब हम आपको कुछ ट्रिक बताते हैं जिससे आप टाइपिंग क्वालिफाई कर सकते हैं। बहुत आपका अच्छा हो सकता है, आप इफ़िशियंस हो सकते हैं टाइपिंग में। दोस्तों, आप जब आप टाइपिंग करें तो सबसे अच्छा तरीका स्पीड और आपकी एक्यूरेसी अच्छी करने की है कि आप टाइप हुए पेपर को देखकर MS वर्ड पे आप टाइप करिए। सबसे अच्छी तरीका वही हो, क्योंकि जब आप पेपर देख कर टाइपिंग करते हैं तो आपको अगर आपका 30 वर्ड पर मिनट आता है इंग्लिश का, तो अगर आप सॉफ्टवेयर पे अगर टाइपिंग करते हैं तो आपका इंक्रीज हो जाता है, 33 हो जाएगा, 32 हो जाएगा, मतलब कि आपका कुछ स्पीड बढ़ा रहेगा। तो आपको एग्ज़ाम में तो दोस्तों आपको देना है सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग, लेकिन आप जब दिन में प्रैक्टिस करें तो कम से कम आप जब आप दिन में प्रैक्टिस करें तो कम से कम
एक राउंड तो आप पेपर दे कर टाइपिंग करिए हिंदी और इंग्लिश दोनों। आप रोज़ प्रैक्टिस करें हिंदी और इंग्लिश का। जब भी आप घर पे टाइपिंग का प्रैक्टिस करें तो पहले आप इंग्लिश का टाइपिंग करें, फिर उसके बाद आप हिंदी का टाइपिंग तुरंत करें। यही आप प्रैक्टिस जब भी आप टाइपिंग करते हैं यही प्रैक्टिस करते रहिए। पहले इंग्लिश का टाइपिंग करें, फिर उसके बाद तुरंत हिंदी का टाइपिंग करें। अगर MS वर्ड पे आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से आपको 10 मिनट का टाइमिंग इंग्लिश के लिए सेट करके टाइपिंग करना चाहिए, फिर 10 मिनट तुरंत ही हिंदी का आप टाइमिंग मोबाइल में टाइमर सेट करके आप प्रैक्टिस करिए। देखिए दोस्तों, इसमें मेरा 39.44 आया है वर्ड पर मिनट और 96.88% एक्यूरेसी आई है। बैक स्पेस मैंने 29 बार यूज किया है, जो कि बहुत गलत है। अच्छा चीज़ नहीं है ये। अच्छा, ये नहीं होना चाहिए। बैक स्पेस आप कम यूज करिए। ये मेरा प्रैक्टिस थोड़ा सा कम हो गया है, इसलिए इसमें थोड़ा सा एक्यूरेसी गड़बड़ हो गई है। अब दोस्तों, इसमें आप देखिए हिंदी टाइपिंग के लिए इस वेबसाइट पे आप हिंदी टाइपिंग पे क्लिक करिएगा। एक नया पैसेज ओपन होगा, एक नया विंडो ओपन होगा, उसमें आप जाइएगा, यहाँ पर नाम अपना एंटर करिएगा, फिर टाइमिंग एंटर करिएगा और फिर उसके बाद आप पैसेज को एक सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसमें आप 5 मिनट का टाइमिंग देकर टाइपिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता रहा था कि अगर आप अगर आपको एक्यूरेसी अच्छी चाहिए, तो आप MS वर्ड पे पेपर देकर टाइपिंग करिए। उसके लिए आप मोबाइल में टाइमिंग सेट कर लीजिए। टाइमिंग सेट करने का तरीका वही है कि इंग्लिश का जब पहले आप टाइपिंग करें 10 मिनट का टाइमिंग सेट करिए, फिर तुरंत आपको हिंदी का टाइपिंग 10 मिनट का मोबाइल में टाइमर सेट करके टाइपिंग करिए। इससे ये होती है कि आपको टाइपिंग करने की क्षमता बढ़ जाती है। ये एक बहुत अच्छा ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत अच्छा तरीका बता रहा हूँ कि आपका क्षमता बढ़ जाएगा टाइपिंग करने का। वहाँ आप जब टाइपिंग करेंगे 5-5 मिनट का आपको टाइपिंग का पैसे मिलेगा, तो आप उबेंगे नहीं, क्योंकि आप पहले से ही आपका जो क्षमता है 10 मिनट हिंदी इंग्लिश का और 10 मिनट हिंदी का लगातार टाइपिंग करने का क्षमता बना रहेगा। तो वहाँ पे आप 5-5 मिनट जब आप टाइपिंग करेंगे तो आप उबेंगे भी नहीं और आप बहुत ही आसानी से करेंगे। कहने का मतलब ये है कि अगर आप 10 मिनट इंग्लिश का टाइपिंग करके तुरंत 10 मिनट हिंदी का टाइपिंग करते हैं, तो वहाँ जब आपको 5 मिनट इंग्लिश करके 5 मिनट हिंदी करना पड़ेगा, तो आपका एक तरीके से इससे भी स्पीड बढ़ जाता है, क्योंकि आपका हाथ थकेगा नहीं, क्योंकि आप 10-10 मिनट पे प्रैक्टिस कर चुके रहेंगे। और दोस्तों, आपको एक मैं बात बता देता हूँ कि जब आप दिन में जब भी आप टाइपिंग कर रहे हैं तो कई तरीके से आप टाइपिंग करिए। कहने का मतलब ये है कि आप एक बार MS वर्ड पे टाइमिंग सेट करके टाइप करिए, तो फिर उसके बाद 2-3 घंटे बाद जब भी आपको टाइम मिले, तो फिर उसके बाद आप किसी सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग करिए, टाइपिंग सॉफ्टवेयर पे टाइप करिए हिंदी इंग्लिश। फिर आपको जब टाइम मिले तो एक राउंड, फिर उसके बाद ऑनलाइन वेबसाइट पे आप टाइपिंग करें। कहने का मतलब है तीनों माध्यम से आप टाइपिंग करते रहिए और उसमें अपनी एक्यूरेसी अपना स्पीड आप देखते रहिए। तो इससे ये होगा कि आप तीनों प्लेटफॉर्म पे आप अच्छा टाइपिंग कर लेंगे। और एक बात और, सब दोस्त मुझसे पूछते हैं कि यहाँ पे घर पे जो आप प्रैक्टिस करते हैं वहाँ पे कुछ अंतर आता है, तो उसमें आपको कोई भी अंतर नहीं आता है। जो आप घर पे प्रैक्टिस कर कितना स्पीड आप गेन किए रहेंगे, उसी के आसपास आपको वहाँ पे भी आपको स्पीड आपको मिलेगी। तो आपका घर पे जितना आप प्रैक्टिस करेंगे वही अच्छा होगा। और एक बात मैं आपको दोस्तों ये कह देता हूँ कि आप बहुत ज़्यादा टाइपिंग दिन भर में बहुत ज़्यादा आपको टाइपिंग करने की आवश्यकता नहीं है। 3 टाइम सेट कर लीजिए, सुबह दोपहर शाम आप टाइमिंग सेट कर लीजिए कब कब आपको टाइप करना है। दिन भर या 4-4 2-2 घंटे कंप्यूटर पर लगातार बैठ के टाइपिंग मत करिए, उससे आप थकेंगे और आपका स्पीड उससे आपका इंक्रीज नहीं होगा। और अगर हो सके तो दोस्तों एक आध दिन आप जैसे कि सोमवार से शनिवार आप टाइपिंग करते हैं तो संडे आप टाइपिंग मत करिए। कहने मतलब ये है कि एक हफ्ते में एक दिन अगर आप रेस्ट दे देंगे तो फिर उसके बाद जब टाइपिंग करेंगे तो आपको थोड़ा सा और आपका टाइपिंग स्पीड इंक्रीज आपको मिलेगा।
दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और कोई भी टाइपिंग से संबंधित आपको अगर जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए। और क्या आप कैसा आपको वीडियो पसंद है, या कोई भी जानकारी गवर्नमेंट सर्विस के बारे में हो, रेलवे के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए, या उत्तर प्रदेश के किसी एग्ज़ाम के बारे में जानकारी चाहिए, या टाइपिंग के किसी भी एग्ज़ाम के बारे में आपको जानकारी चाहिए, तो आप कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। दोस्तों देखिए इसमें यहाँ पे 33.20 स्पीड आया है वर्ड पर मिनट, और एक्यूरेसी है 98.08%, मतलब एक्यूरेसी भी ठीक ठाक है। बैक स्पेस मैंने 13 बार यूज किया है, मुझे कम से कम 10 बार से ज़्यादा ना हो बैक स्पेस।